الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال الله تبارك وتعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين عن أبي أمامة رضي الله تعالى قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله بعثني رحمة للعالمين وهدى للعالمين أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم درود شریف پڑھ لے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد گرامی قدر علماء کرام بزرگان محترم اور میرے پیارے دوستو قرآن کریم کے ایک مقام پر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها اللہ فرماتے ہیں میرے بندو میں نے تمہیں جتنی نعمتیں نچھاور کی ہے اگر تم ان نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے ہیں مثال کے طور پر آسمان کا ایک ایک ستارہ اللہ کی نعمت ہے اگر ہم آسمان کے ستاروں کو گننا چاہیں تو گن سکتے ہیں بدن کا ایک ایک بال اللہ کی نعمت ہے اگر ہم بالوں کو گننا چاہیں تو گن سکتے ہیں مٹی کا ایک ایک ذرہ اور مٹی کا ایک ایک قطرہ اللہ سمندر کا ایک ایک ذرہ اور ایک ایک قطرہ اللہ کی نعمت ہے اگر ہم گننا چاہیں تو گن سکتے ہیں بارش کا ایک ایک قطرہ اللہ کی نعمت ہے اگر ہم گننا چاہیں تو گن سکتے ہیں تو اللہ نے فرمایا میرے بندو میں نے تم پر جو انعام کیے ہیں اور میں نے تم پر جو نعمتیں نچھاور کی ہے اگر تم اس کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے اگر تم اس کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے لیکن اللہ کو دیکھو کہ اللہ نے اتنی ساری نعمتیں دی کسی نعمت کا قرآن میں احسان نہیں جتلایا اگر ہم کسی پر تھوڑا بہت احسان کر دیتے ہو تو کہتے بھائی میں نے تیرے ساتھ یہ احسان کیا تھا آج تو میرے ساتھ یہ سلوک کر رہا ہے لیکن اللہ کو دیکھو اللہ نے دو دو دکان کا مالک بنا دیا اللہ نے گھروں کا مالک بنایا پھر بھی اللہ کی نافرمانی کرنے پر اللہ یہ نہیں کہتے میرے بندے میں تجھے اتنی مال و دولت عطا کرتا ہوں پھر بھی تو میری نافرمانی کیوں کرتا ہے اللہ نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میرے بندے تو فجر میں سویا رہا تو نے رمضان کا روزہ نہیں رکھا میں نے تجھے دکان دی میں نے تجھے کاروبار دیا میں نے تجھے خوشحال بنایا اس کے باوجود تو روزہ کیوں نہیں رکھتا اللہ نے یہ بھی کبھی نہیں کہا لیکن صرف دو نعمتیں ایسی ہیں اللہ فرماتے ان دو نعمتوں کا اللہ قرآن میں احسان جتلاتے ہیں اور اللہ فرماتے ہیں کہ اگر یہ دو نعمتیں تمہیں نہ ملی ہوتی یقیناً تم راستہ بھٹک جاتے یقیناً تم گمراہ ہو جاتے اس میں سب سے بڑی دولت ہے ایمان
हम अपनी मर्जी से मुसलमान हो गए। ये तो अल्लाह का एहसान है कि अल्लाह ने मुसलमान के घर में पैदा कर दिया, वरना हम अपने कमाल से और अपनी मर्जी से मुसलमान नहीं हुए। अगर अल्लाह चाहता तो हमें यहूदी के घर में पैदा कर सकता था, अगर अल्लाह चाहता तो हमें ईसाई के घर में पैदा कर सकता था, अगर अल्लाह चाहता तो हमें मजूसी के घर में पैदा कर सकता था, लेकिन अल्लाह फरमाते ये तो मेरा एहसान है। कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमानी इन कुंतुम सादिकीन। अल्लाह फरमाते मेरे बंदो तुम ये ना समझो कि हम अपनी मर्जी से मुसलमान बन गए, हम खुद मुसलमान के घर में पैदा हो गए। अरे तुम अपनी मर्जी से मुसलमान नहीं बने, ईमान तो मैंने तुम्हें दिया, वरना अगर मैं चाहता तो तुमको यहूदी भी बना सकता था, कहो बेशक, अगर मैं चाहता तो तुमको ईसाई भी बना सकता था, अगर मैं चाहता तो तुमको मजूसी भी बना सकता था, लेकिन ये तो मेरा एहसान है कि मैंने तुम्हें ईमान वाला बना दिया। और कुरान करीम के दूसरे मकाम पर अल्लाह फरमाते तो दुनिया में कोई शिर्क करने वाला पैदा ना होता, लेकिन कुछ ही दिल ऐसे जिनको मैंने ईमान के लिए मुंतखब कर लिया। तो ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि अल्लाह ने ईमान दे दिया। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो ईमान का एक जर्रा बराबर हिस्सा दुनिया से लेकर जाएगा वही कामयाब है, और दुनिया की सारी नेमतें मिल जावे, अरे दुनिया में रुपया मिल गया, दुनिया में कारोबार मिल गया, दुनिया में इज्जत मिल गई, दुनिया में शोहरत मिल गई, दुनिया में लोगों में वाह वाह हो गई, लेकिन ईमान नहीं है, कामयाबी नहीं है। ये एक एहसान अल्लाह का, अल्लाह और ईमान को सिखलाने के लिए अल्लाह ने हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में भेजा। कुरान करीम में फरमाया लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बअथ फीहिम रसूला। अल्लाह फरमाते तहकीक के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो तमाम के लिए भेजे गए, लेकिन अल्लाह फरमाते मैंने मोमिनीन पर खुसूसी एहसान कर लिया। क्या फरमाया? मैंने मोमिनीन पर, ऐसे तो उमूमन तमाम के तमाम लोगों पर एहसान है, इसलिए कि कुरान करीम के दूसरे मकाम पर अल्लाह फरमाते कुल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह अलैकुम जमीया। अल्लाह फरमाते मेरे महबूब ऐलान कर दो मैं तमाम के तमाम लोगों के लिए, इंसानों के लिए भी नबी, जिन्नातों के लिए भी नबी, फरिश्तों के लिए भी नबी, यहां तक के तमाम नबियों का नबी मुझे बनाकर भेजा गया। कुरान करीम में फरमाया लक़द मन्नल्लाह अलल मुमिनीन इज़ बअथ फीहिम रसूला। अल्लाह ने तुम में से एक नबी को भेजा, कौन सा नबी? जिसका उम्मती बनने की तमन्ना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम किया करते थे कि अल्लाह काश मैं आखिरी नबी का उम्मती होता। फरमाया इज़ बअथ फीहिम रसूला, वो मोहम्मद मुस्तफ़ा मैंने तुम्हें नसीब कर दिया, तुम्हारी रहनुमाई के लिए मैंने वो नबी भेजा। क्यों भेजा? इज़ बअथ फीहिम रसूला मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयाती, ताकि मेरे कुरान करीम की तिलावत करके तुम्हें सुनाए, व युज़क्कीहिम और तुम्हारे दिलों को पाक कर दे, व युअल्लिमुहुमुल की और तुम्हें हिकमत और कुरान करीम की तालीम सिखलाए। अल्लाह फरमाते अगर मैंने मेरे महबूब को न भेजा होता, व इन कानू मिन कबुल लफी ज़लालिम मुबीन, उससे पहले तुम गुमराही वाले रास्ते पर थे, लेकिन मेरे महबूब ने आकर तुम्हें गुमराही के रास्ते से हटा कर जन्नत का रास्ता दिखला दिया। इसलिए आपको मालूम होगा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले दुनिया की हालत क्या थी। लोग एक एक दूसरे की जान के दुश्मन थे, लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं और आपने उम्मत को मोहब्बत का वो पैगाम सिखलाया है कि जो लोग आपस में एक दूसरे की जान के दुश्मन थे, आज वो एक दूसरे की इज्जत के निगेबान बन गए, एक दूसरे की इज्जत करने वाले बन गए। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस दुनिया में आना बहुत बड़ा अल्लाह का एहसान है, बहुत बड़ा अल्लाह का एहसान है। कुरान करीम में कभी ये ना कहा अल्लाह ने कि मेरे बंदे मैंने तुझे इतनी मिलकत दी उसके बावजूद तू मेरी नाफरमानी क्यों करता है, तुझे इतना कारोबार दिया उसके बावजूद तू मेरी नाफरमानी क्यों करता है। लेकिन दो एहसान ऐसे हैं, अल्लाह फरमाते ईमान न मिला होता तब भी कामयाबी नहीं थी, मेरे महबूब को दुनिया में न भेजा होता तब भी कामयाबी नहीं थी। इसलिए आप देखो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले दुनिया का हाल क्या था, न मजदूर मजदूर का हक जानने वाला था,
था, औरतों का कोई वैल्यू नहीं था, औरतों को जमीन में जिंदा दफन कर दिया जाता था। कुरान करीम में फरमाया वइदल मौउदतु सुइलत बिअय्यि ज़म्बिन क़ुतिलत, कि क़यामत के मैदान में मैं उन लोगों से पूछूंगा जिन्होंने अपनी बेटियों को जमीन में जिंदा दफन कर दिया, कौन से गुनाह पर तुमने अपनी बेटी को जिंदा दफन किया था। कुरान करीम में फरमाया, और मेरे प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले न मजदूरों का कोई हक था, किसी का कोई हक पहचानने वाला नहीं था। आपस की जो दुश्मनियां थी वो साल हाँ साल तक चलती रहती थी, लेकिन आकर क्या मोहब्बत का पैगाम सिखलाया है, इसी को अल्लामा इकबाल ने कहा है, जो खुद न थे राह पर औरों के हादी बन गए, जो खुद न थे राह पर औरों के हादी बन गए, क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। कैसी मोहब्बत भरी जिंदगी गुजारने का पैगाम सिखलाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। इस दुनिया में आने से पहले दुनिया का हाल देखो, औरतों की कोई इज्जत नहीं थी, बल्कि अरब के इलाके में औरतों को जमीन में जिंदा दफन कर दिया जाता था। बाज़ मुल्कों में ऐसा होता है कि औरतों को सिर्फ शहवत का निशाना बनाया जाता था, बाज़ ऐसा होता था, बाज़ मरतबा ऐसा भी होता था कि औरतों के जो मखसूस अय्याम है जिनमें औरतें नापाकी की हालत में होती है उनको जंगलों में छोड़कर आ जाते थे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर उम्मत को वो मोहब्बत का पैगाम सिखलाया। आज लोग कहते हैं कि इस्लाम ने औरत को कोई मकाम नहीं दिया, इस्लाम ने औरत को कैद कर दिया, ये बिल्कुल गलत है। इस्लाम ने तो औरत को वो मकाम दिया, मेरे महबूब ने तो औरत को वो मकाम दिया कि मेरे महबूब फरमाते कि अगर ये औरत तेरी माँ है तो उसके कदम के नीचे जन्नत है, अगर ये औरत तेरी बेटी है तो ये तेरी इज्जत है, अगर ये औरत तेरी बहन है तो ये भी तेरी आबरू है, और अगर ये औरत तेरी बीवी है तो उसका खर्चा तेरे जिम्मे लाजिम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है, एक शख्स अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, नौजवान शख्स है, अल्लाह के रसूल के पास आया और कहता है कि अल्लाह के रसूल मुझे माफ़ी मिल सकती है, मैंने बहुत बड़ा गुनाह किया, आसमानों से भी बड़ा गुनाह, ज़मीन से भी बड़ा गुनाह, मेरा गुनाह कायनात से बड़ा गुनाह। अल्लाह के रसूल ने फरमाया क्या तूने जिना किया है, कहने लगा मेरा गुनाह जिना से भी बड़ा गुनाह। अल्लाह के रसूल ने फरमाया क्या तूने शराब पी है, कहने लगा मेरा गुनाह शराब से भी बड़ा गुनाह। अल्लाह के रसूल ने पूछा क्या तूने शिर्क किया है, शिर्क से बड़ा गुनाह, क्या तूने शिर्क किया है, वो कहने लगा कि अल्लाह के रसूल मेरा गुनाह शिर्क से भी बड़ा गुनाह। तो हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तूने क्या गुनाह किया जो आसमान से भी बड़ा है, तूने क्या गुनाह किया जो जमीन से भी बड़ा है, तूने ऐसा क्या गुनाह किया जो शिर्क से भी बड़ा है। तो वो शख्स कहता है अल्लाह के रसूल मैं अबू जहल का मानने वाला था, अबू जहल का पैरोकार था, अबू जहल की इताअत करने वाला था, मेरे घर में कोई औलाद नहीं थी, मेरे घर में कोई बच्चा नहीं था, 14 साल के बाद अल्लाह ने मुझे एक औलाद दी और औलाद में अल्लाह ने मुझे बेटी दी, तो मेरी बीवी ने कहा कि हम इस बेटी को जमीन में जिंदा दफन नहीं करेंगे बल्कि उसकी अच्छी तरीके से परवरिश करेंगे, उसे बड़ा करेंगे, इसलिए कि अल्लाह के रसूल मेरे औलाद नहीं होती थी, 14 साल के बाद अल्लाह ने मुझे औलाद दी है, लेकिन मैं अपनी बेटी को पालता रहा, मेरी बेटी 4-5 साल की उम्र हुई, 4-5 साल की उम्र के बाद मुझे बड़ी प्यारी लगने लगी, जब मैं घर में जाता था मेरे सीने से चिमड़ जाती थी, मेरी सारी थकावटों को दूर कर देती थी, लेकिन अल्लाह के रसूल एक मर्तबा अबू जहल को पता चल गया, अबू जहल ने कहा कि तेरे घर में बेटी है, और अरब में ये मक्के में रिवाज था, लड़कियों को जमीन में जिंदा इसलिए दफन करते थे कि कहीं हमारे घर में दामाद ना आ जावे, ताकि हमारी नाक न कट जावे, हम नीचे ना हो जावे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वो नौजवान कह रहा है, अल्लाह के रसूल अबू जहल को पता चल गया, अबू जहल ने कहा कि कल तूने अगर अपनी बेटी को ज़मीन में जिंदा दफन नहीं किया तो मैं अपनी पुलिस भेजूंगा, मैं अपने साथियों को भेजूंगा और वो ज़मीन में जिंदा दफन कर देंगे। अल्लाह के रसूल मुझे अबू जहल का डर सवार था, मैं अबू जहल से डरने लगा, मैं घर पर आया, मैंने अपनी बीवी से कहा इस बच्ची को नहला दो, इस बच्ची को अच्छे कपड़े पहना दो, और मैं उस बच्ची को उसके मामू के वहाँ ले जाने वाला हूँ, यानी औरत के भाई के वहाँ, मामू के वहाँ ले जाऊँगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो नौजवान कह रहा है, अल्लाह के रसूल मैंने अपनी बीवी से कहा, मैंने अपनी बीवी को ये नहीं कहा कि मैं उसको ज़मीन में जिंदा दफन करने के लिए ले जा रहा हूँ, माँ ने अच्छी तरीके से उसको नहला दिया, उसको अच्छे कपड़े पहनाए, उसको अच्छी तरीके से तैयार कर दिया। अब वो अबू जहल का मानने वाला नौजवान कहता है अल्लाह के रसूल मैं अपनी बेटी को ले कर चला हूँ और साथ में एक कुदाल भी ले ली है, साथ में मेरी बीवी को मालूम नहीं है, अब मैंने जंगल का रास्ता इख्तियार कर लिया। अब वो कहती है बेटी अब्बा यहाँ तो मेरे मामू का कोई घर नहीं है, आप मुझे यहाँ कहाँ लेकर जा रहे हो। तो मैंने उस बेटी के चेहरे पर तमाचा मारा और मैंने कहा खामोश हो जा,
फिर अल्लाह के रसूल से वो वाकया सुना रहा है नौजवान कि अल्लाह के रसूल मैं आगे चलता गया और मैंने जाकर एक जंगल में गया और मैं उसके गड़े को खोदने लगा। वो मासूम मेरी बच्ची को मालूम नहीं कि ये गड़ा किसके लिए खोदा जा रहा है। उसने कहा अब्बा जान ये क्या करते हो आप। मैंने फिर उसको कहा खामोश हो जा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये नौजवान वाकया सुना रहा था। फिर हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंखों से आंसू के कतरे तो जारी हो ही रहे थे, लेकिन वो नौजवान कहता है अल्लाह के रसूल मैं जब खड्डा खोद रहा था, मैं जब उसके लिए गड़ा खोद रहा था तो वो भी मेरा साथ देने लगी और वो भी अपने नन्हे मुन्ने हाथों से मिट्टी को बाहर निकालने लगी। उसे नहीं मालूम कि ये गड़ा मेरे लिए खोदा जा रहा है, उसे नहीं मालूम कि ये पर मेरे लिए खोदी जा रही है। फिर मैंने उस बच्ची को पकड़ा और जमीन में डाल दिया और वो बच्ची चिल्लाने लगी अब्बा जान अगर आप मुझे इस तरीके से जमीन में दफन करना चाहते थे तो कम से कम घर पर तो बता देते ताकि मैं अपनी मां को आखिरी सलाम कह देती, अपनी मां को आखिरी सलाम कह देती। अल्लाह के रसूल ने जब ये बात सुनी चीखे मार मार कर रो पड़े। सहाबा किराम चीखे मार मार कर रो पड़े कि ये नौजवान तूने क्या कर दिया। वो बेटी कह रही अल्लाह के रसूल, वो नौजवान कह रहा है कि मेरी बेटी कहती थी अल्लाह, वो मेरी बेटी कहती है अब्बा जान अब मुझे छोड़ दो, अब मुझे छोड़ दो, मैं यहां जंगल में वक्त गुजार लूंगी। लेकिन मैंने उसको न छोड़ा, उसके चेहरे पर मिट्टी डालता गया, उसके मुंह पर मिट्टी डालता गया, यहां तक कि उसकी आवाज हमेशा हमेशा के लिए बंद हो गई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम मौजूद है, ये वाकई को सुन रहे हैं और अल्लाह के रसूल चीखे मार मार कर रो रहे हैं। क्यों ना रोते, इसलिए कि मेरे महबूब को तो अल्लाह ने उन बेटियों के लिए रहमत बनाकर भेजा जिन बेटियों को कसूर जमीन में जिंदा दफन कर दिया गया। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वो नौजवान सुनाता है अल्लाह के रसूल 40 दिन हो गए मुझे नींद नहीं आती और रोजाना मेरी बेटी रात को ख्वाब में आती है और कहती है कयामत का मैदान होगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत होगी, तेरा गिरीबान होगा, मेरा हाथ होगा और हुजूर का फैसला होगा। अल्लाह के रसूल 40 दिन गुजर गए हैं मुझे नींद नहीं आई। अल्लाह के रसूल 40 दिन क्या अल्लाह मेरे ये गुनाह को माफ करेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम रो पड़े अरे तूने बहुत भारी गुनाह कर लिया, बहुत बड़ा गुनाह कर लिया, लेकिन हमारे आका की रहमत देखो, हमारे आका की मोहब्बत देखो। क्या कहते हैं अल्लाह के रसूल फरमाते ए नौजवान तूने बहुत बड़ा गुनाह किया, तू हाथ रोक लेता, तू उस बच्ची पर राम खा लेता, लेकिन अगर तू सच्चे दिल से और अगर तू सच्चे दिल से मेरे मजहब को कबूल करना चाहता है, अगर तू सच्चे दिल से तोबा करना चाहता है तो अल्लाह तेरे ये गुनाह को भी माफ कर देगा। फिर हमारे आका ने पैगाम सुनाया कि ये मेरा पैगाम मेरी पूरी उम्मत तक पहुंचा दो कि जिसकी दो बेटियां हो और उसने उसकी अच्छी तरीके से परवरिश की, उसकी अच्छी तरीके से तरबियत की और उसकी अच्छी शादी की, मैं मोहम्मद अरबी उसके लिए जन्नत का ऐलान करता हूं। इसलिए कि मैं उन बच्चियों के लिए जिनको जमीन में जिंदा दफन कर दिया गया उनके लिए भी मैं रहमत बनाकर भेजा गया। तो मेरे प्यारे दोस्तों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले न औरतों का कोई हक था। अल्लाह के रसूल ने तो बड़ी इज्जत बख्शी है, अल्लाह के रसूल ने तो बड़ा इकराम बख्शा है, लेकिन आज यहाँ हमारे माहौल में देखा जाए जिसके घर में बच्ची पैदा हो जाए वबा ले जाना। हमारे गुजरात में तो ऐसा नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, इसलिए कि जहाज का मामला ही नहीं है, गुजरात में जहाज का मामला ही नहीं है और यहाँ ऐसा होता है। आज मेरे प्यारे दोस्तों एक बात सुन लो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक आपके तरीके के मुताबिक जो भी काम करोगे अल्लाह ने उसमें खैर रखी है और हुजूर के तरीके के खिलाफ जो भी काम करोगे दुनिया में भी नाकामी आखिरत में भी नाकामी है। आज मेरे प्यारे दोस्तों फजूल खर्ची हमारी शादियों में देखो, बेटी की शादी करनी है अल्लाह के रसूल ने तो फरमाया कि अच्छी तरीके से शादी करो। अच्छी तरीके से शादी करने का मतलब ये नहीं है कि तुम शादी में बैंड बाजा लेकर आ जाओ, शादी में नाचने गाने वालों को बुला लो, शादी में ये तमाशे करो, नहीं। आज मेरे प्यारे दोस्तों जो हमारी मियाँ बीवी के दरमियान, हमारे मियाँ बीवी के दरमियान जो झगड़े वाक़े होते हैं, जो इख्तिलाफ होते हैं, उसकी सबसे बड़ी वजह क्या है कि हम अपनी शादियों में फजूल खर्ची करते हैं, हम अपनी शादियों में फजूल खर्ची करते हैं। अब एक बाप था, मालदार था, अल्लाह ने उसको बहुत माल दिया, उसने अपनी बेटी की अच्छी तरीके से शादी की, अच्छी तरीके से खाने का इंतजाम किया, और एक वो बाप जिसके पास माल नहीं है, वो बेटी जिसका बाप मालदार नहीं है, जब एक लड़की को रुखसत करा के देख रहा होगा कि एक वो लड़की देख रही होगी जो गरीब है कि एक लड़की जो मालदार थी उसको रुखसत करके एक दुल्हा ले जा रहा है, दुल्हन बनाकर ले जा रहा है, तो वो लड़की अल्लाह के सामने तकिए में मुंह डाल के रोती होगी कि अल्लाह काश मैं भी मालदार की बेटी होती,
अल्लाह काश मैं भी मालदार की बेटी होती ताकि मुझे भी कोई ले जाने वाला बनता। अल्लाह मेरे दिल में भी तो आखिर तमन्ना है, मेरे दिल में भी तो आखिर तकाजा है। ए अल्लाह अगर काश तूने मेरे बाप को माल दिया होता और आज मेरे प्यारे दोस्तों औरतों से जायज की भीख मांगी जा रही है। अल्लाह का शुक्र अदा करो मेरे प्यारे दोस्तों कि अल्लाह ने हमें ऐसा नहीं बनाया, वरना वो चाहता औरतों से भीख नहीं बल्कि प्याला लेकर भी भीख मंगवा सकता था। वो चाहता तो प्याला लेकर भीख मंगवा सकता था। अल्लाह ने इतना मालदार बनाया उसके बावजूद औरतों से भीख मांगी जा रही है। उसके बावजूद वो माँ बाप जो बच्ची के पैदा होने पर परेशान है, क्या जवाब दोगे कयामत के मैदान में? अल्लाह के सामने जब अल्लाह के रसूल ने पूछा कि मैंने तो मेरी उम्मत की बेटियों को वो मकाम अदा किया था और आज तुमने मेरी उम्मत की बेटियों पर ऐसा गिराया और मेरी उम्मत की बेटियों के साथ ये सलूक किया कि तुम ये समझ रहे हो निकाह करने गए उसने बेटी दी तो तुम उसकी बेटी लेकर एहसान समझते हो? अरे एहसान तुम्हारा नहीं है, एहसान उस बाप का है। उस बाप के दिल से पूछो जिसने अपनी बेटी की परवरिश की है। उस बाप के दिल से पूछो जो रातों को अपनी बेटी के लिए रोने वाला है। उस बाप के दिल से पूछो जो हर वक्त बेटी के लिए मांगता है और 18-19 साल की उम्र में अच्छा उसकी मर्जी का खाना खिलाया है और एक अपने कलेजे के टुकड़े को तुम्हारे हवाले किया है और तुम ये समझते हो कि हमने एहसान किया है। गलत है या नहीं मेरे दोस्तों? बोलो गलत है या नहीं? अरे बोलो जोर से, तो समझ में आ रही है ना बात? गलत है ना मेरे दोस्तों? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक जो भी काम करोगे अल्लाह ने उसमें कामयाबी रखी है। आज हम जहेज को मांग मांग कर लेते हैं। जिसकी बेटी मालदार है उसको ले जाओ, माल नहीं है पूछने वाला कोई नहीं है, और बस बड़े अच्छे अंदाज में बड़े। बस हमको तो सिर्फ लड़की चाहिए, और गाड़ी तो एक नॉर्मल ही चीज़ है ना, वो तो हर एक। अरे मेरे प्यारे दोस्तों, अरे मेरे प्यारे दोस्तों, ये क्या कर रहे हैं हम? आज जो मियाँ बीवी के दरमियान में जो झगड़े वाक़ होते हैं उसके सबसे बड़ी वजह ये है कि वो बाप जिसके पास माल नहीं है, उसकी 2-3 बेटियां हैं, पूछने वाला कोई नहीं है, वो बाप भी अल्लाह के सामने रोएगा, अल्लाह मुझे माल की ज़रूरत नहीं थी, अल्लाह मुझे माल की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन ये मेरी बेटी जवान हो गई है, अल्लाह ये मेरी बेटी जवान हो गई है, तेरा हुक्म है कि बेटी जवान हो जाए उसका निकाह कर देना चाहिए, लेकिन अल्लाह मेरे पास माल नहीं है। काश तूने मुझे इसलिए माल दे दिया होता, काश तूने मुझे इसलिए माल दे दिया होता ताकि मैं अपनी बेटी की शादी कर सकता। उस वक्त मेरे दोस्तों वो बच्ची की जो रोने की आह निकलती है और जो वो बाप के रोने की आह निकलती है वो तेरी बेटी और तेरी बेटे के रिश्ते की बरकत को खत्म कर देता है। इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आज से ये सारा मजमा इरादा कर ले कि हम इंशाल्लाह सारे काम, चाहे शादी करना भी सुन्नत है, लेकिन उस तरीके पर करेंगे जो हमारे आका ने तरीका सिखलाया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले क्या हाल था? मजदूरों का कोई हक नहीं था, मजदूर कोई किसी इंसानियत को पहचानने वाला नहीं था, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो रहमतुल्लिल आलमीन थे। आपने जानवरों में भी इंसाफ किया है। अल्लाह के रसूल के पास एक ऊंट शिकायत करने के लिए आ गया, अरे अल्लाह के रसूल मेरा मालिक है मुझसे काम ज़्यादा लेता है, खाना कम देता है। अल्लाह के रसूल ने मालिक को बुला कर कहा कि तुमने ऐसा क्यों किया? ऊंट के लिए भी हमारे आका ने इंसाफ किया। अल्लाह के रसूल किसी सफ़र में है, जंगल में देखा कि एक हिरनी कुछ बड़बड़ा रही है, अल्लाह के रसूल उसके करीब हुए, अल्लाह के रसूल ने कहा उसकी रस्सी खुलवा दो। वो हिरनी हमारे आका को कह रही थी कि अल्लाह के रसूल मुझे शिकारी ने पकड़ लिया है, मेरे छोटे छोटे दूध पीते बच्चे वहां पर मौजूद है, अल्लाह के रसूल आप मुझे इजाजत दे दीजिए, मुझे खोल दीजिए ताकि मैं अपने बच्चों को दूध पिलाकर वापस आ जाऊं। अल्लाह के रसूल ने उस हिरनी पर भी एहसान किया, आपने खोला और वो हिरनी दूध पिलाकर वापस आ गई, वापस आई, वापस अपने आप को बंधवाने के लिए आ गई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस शिकारी ने उसको बांधा था उसे सौदा कर लिया, उसे सौदा कर लिया, और अल्लाह के रसूल ने उस हिरनी को आजाद कर दिया। वो हिरनी हमारे आका को सच्चा नबी मानते हुए गई, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये सारी बातों का खुलासा क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर जिंदगी गुजारो तो कामयाबी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से हटकर जिंदगी गुजारो तो नाकामी। सही है ना मेरे दोस्तों? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है, अल्लाह के रसूल तशरीफ़ फरमा है। एक शख्स ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और एक मुर्दा गो है, गो एक ऐसा जानवर है जो चिपकली के मानिंद होता है, और जब जमाना जाहिलियत में लोग उसको खाते थे, यूँ अल्लाह के रसूल के सामने फेंक दिया और कहा कि मोहम्मद अगर ये गो मुर्दा, जानवर जिंदा बोलता है नहीं बोलता ना, अगर ये मुर्दा गो अगर आपको नबी मान ले तो मैं आपको नबी मान लूँगा,
अल्लाह के रसूल का कमाल तो देखो, आपको अगर ये मुर्दा गुण अभी माने तो मैं मान लूंगा, हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत वाली नज़र उस गो पर क्या पड़ी कि उस गो ने अपनी आंखें खोल दी और हमारे आका ने फरमाया या गब, वो को अरबी में गब कहते हैं, ए गब, तो वो कहती है लब्बैक व सादैक, अल्लाह के रसूल आप मुझे क्या हुक्म कर रहे हैं, मैं आपकी बात सुन रही हूँ, आप मुझे क्या हुक्म कर रहे हैं। फिर हमारे आका ने पूछा मन ताबुद, तू किसकी इबादत करती है, किसे पूछा, गो से पूछा। आज मुसलमान 5 वक्त की नमाज पढ़ने को तैयार नहीं है, वो कहती है अल्लाह के रसूल पूछ रहे मन ताबुद, तू किसकी इबादत करती है। गो ने कहा मन फिस समा यारुशुहु, मैं उस रब्बुल आलमीन की इबादत करती हूँ जिसका अर्श आसमानों में है, वफिल अर्द सुल्तान हूँ, और मैं उसकी इबादत करती हूँ जिसकी सल्तनत ज़मीन में है, वफिल बहरी सबील हूँ, और मैं उसकी इबादत करती हूँ जिसके बनाए हुए रास्ते समंदर में है, वफिल जन्नति रहमत हूँ, और मैं उसकी इबादत करती हूँ जिसकी रहमत जन्नत में है, वफिल नारी कौब हूँ, और मैं उसकी इबादत करती हूँ जिसका अज़ाब जहन्नम में है। वो एक जानवर है मुर्दा, वो तो कहती है मैं इबादत करती हूँ, और आज मुसलमान रमज़ान के महीने में नमाज पढ़ने को तैयार नहीं है। फिर हमारे आका ने पूछा, यहां एक जबरदस्त नसीहत है, सुना, हमारे आका ने पूछा मन अना, मैं कौन हूं, किसे पूछा, मुर्दा गो जो शिकार करके लाया है उससे पूछा, मन अना, गो से पूछा। साहबा किराम ये मंजर देख रहे हैं, गो कहती है अंत रसूल रब्बिल आलमीन, आप अल्लाह के रसूल है, व खातमन नबीयीन, आपके बाद अब कोई नबी आने वाला नहीं है। आखिर ये गो की बात सुनो, गो ने आगे क्या कहा, अद अफलह मन सद्दकका व कद खाबा मन कज़्ज़बका, जिसने आपकी बातें मानकर जिंदगी गुजारी, जिसने आपके तौर तरीक पर जिंदगी गुजारी, अल्लाह उसको दुनिया में भी कामयाब करेगा, आखिरत में भी कामयाब करेगा, और जिसने आपकी नाफरमानी करके आपके तरीके से हटकर जिंदगी गुजारी, अल्लाह दुनिया में भी नाकाम करेगा, आखिरत में भी नाकाम करेगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे तरीके सिखलाए हैं, आज से हम इरादा करो नमाज की पाबंदी करेंगे इंशाल्लाह, जोर से बोलो इंशाल्लाह, नमाज की पाबंदी करेंगे इंशाल्लाह, अपनी शादियों को सुन्नत के मुताबिक करेंगे इंशाल्लाह, जो तरीका हमारे आका ने सिखलाया उस तरीके के मुताबिक करेंगे इंशाल्लाह, और अपनी सारी ज़िंदगी को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना फजर बाद भी बात होती है, असर बाद भी बात होती है, कई लोग पाबंदी से सुनने वाले हैं, अब दुआ करो अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए, अल्लाह हमें कहने सुनने से अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुन्नत बाकी सुन्नत पढ़।